Assalamu alaikum and welcome to lecture number 30. In today's lecture, we're going to start chapter number 20, which is about the financial management of any business concern. What I've done in this particular chapter is that I've skipped a few chapters in between the last lecture and this lecture. So, wo sare chapters jo humne beech mein nahi kiye hain, they are not part of your course and they would be not included in your course. So, kyunki aapki jo puri book hai, that has around 20 chapters, but for this course of introduction to business, we would just be covering 15 chapters. Last two chapters jo hain, wo humare chapter number 17, jo ke humne last lecture mein kiya tha, aur jo last chapter is particular course ka hai, wo chapter number 20 hai, which is about the financial and risk management. As you can see on your screen, so chapter number 20 is about how to manage the finances of a company and how to manage the risk associated with different activities that a company does. Is chapter ki ek quick outline, let's just go through the quick outline. The very first thing that we're going to do in this chapter is we're going to talk about who is a financial manager or who is a finance manager and what are the roles, duties, responsibilities of a financial manager. Then we're going to talk about as to why businesses need funds. Businesses ko funds ki kyun zarurat hoti hai, unko paisa kyun chahiye hota hai, why do they require money, where do they use this particular money. So that's the second thing that we will talk about. Then we're going to talk about sources of short-term funds. Agar business ko funds for short-term duration chahiye ho. Again, jab bhi hum short-term ki baat karenge, kahin par bhi business mein, it would automatically mean 1 year or less than 1 year, right? So phir hum short-term funds ki baat karenge ki agar kisi business ko short-term ke liye funds ki zarurat hai for a year or maybe less than a year, then what are the sources of those funds? Then on the other hand, we're also going to talk about the sources of long-term funds as well. Then we're going to discuss financial management for small business and risk management. So that would be our last topic that we would be doing. Now, if I asked you who a financial manager is or who a finance manager is, a finance manager, simply stating in layman's term, is that individual who manages the finance of a company. Now, what is meant when I say finance of a company? I basically mean ki jo paisa aa raha hota hai, usko kis tarike se manage kiya jayega, usko kis tarike se use kiya jayega. Now, you need to understand that the accounting manager or the accounts manager is a very different individual with a very different set of responsibilities from a finance manager. Accounts manager ka purpose jo cash flows hai, unko manage karna hai, unko collect karna hai, unko analyze karna hai aur unko report ya communicate karna. So that's the purpose of an accounts manager. On the other hand, jab un accounts ki reporting ho jati hai ya us cash flows ki reporting ho jati hai in terms of your financial statements ya budgets ke taur pe, to phir finance manager ka kaam shuru hota hai. Then the finance manager again interprets and again analyzes all that information which has been provided by the accounts officers, by the accounts manager, to see as to how can the company utilize its funds in a much more effective and efficient manner. Har company ka primary jo purpose hai, wo fund management hai. Ki kis tarike se companies jo hain, wo apne paise ko effectively or efficiently use karti hain. Chahe usko kisi aur jagah invest karein, kisi aur companies ke shares ya bonds khareede, chahe wo us paise ko ek fixed assets ko khareedne ke liye istemal karein, chahe wo dekhein ke unki short term funds requirement kya hai aur wo loan dene ki baat kare. So all these decisions ke ji hum paise ko kaise use karenge ya agar hame aur paisa chahiye hai to hum us paise ko kahan se lenge is what a finance manager does. Now, responsibilities of financial management jo hoti hain, wo basically four different categories ya four different groups mein aati hain. The very first thing is basically determining long term investments. Har company ko अपनी कंपनी के लिए, हर मैनेजर को, हर फाइनेंशियल मैनेजर को अपनी कंपनी के लिए इन्वेस्टमेंट करनी होती हैं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स करनी होती है. बिकॉज एज अ सेड इन माय लास्ट लेक्चर्स एज वेल दैट इट इज़ नॉट राइट फॉर अ कंपनी टू कीप आइडल कैश. कभी भी अच्छा नहीं होता कि कंपनी के पास बहुत सारा कैश जो है वो पड़ा हो और उसकी यूटिलाइजेशन ना हो. सो लॉट ऑफ टाइम व्हाट दिस कंपनीज आर डूइंग इज कि उस कैश के थ्रू आपकी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स या लॉन्ग टर्म उस पैसे को लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट
invest कर देती हैं. It can be in the form of bonds, it can be in the form of buying land, it can be in the form of buying building, it can be in the form of investing in some other company. So through all these ways, through all these means, a financial manager can invest in long-term investments. Second thing is the second responsibility of a financial manager is to obtain funds to pay for investments. एक financial manager को ये भी देखना होता है कि वो कहाँ से किन sources के through funds को obtain कर सकता है ताकि वो investment के लिए pay कर सके. अब अगर building खरीदनी है तो financial manager ये सोच सकता है कि जी funds कौन से use करें, क्या company खुद पैसा दे या company जो है किसी bank से loan लेकर उस particular asset को खरीदे. So the financial manager has to determine as to the ways and means to obtain funds to pay for investment. The third thing that the financial manager does is conduct everyday financial activities. Daily basis पर आपकी इतनी accounting information आपके पास आ रही होती है कि आप उसकी basis पर daily financial decisions ले रहे होते हो. Balance sheets की ये position है, income इतनी आ रही है, profitability इतनी होगी, cash outflow इतनी है, cash inflow इतनी है. You need to decide आप कहाँ invest करोगे, कहाँ से withdraw करोगे, किसको कितना पैसा देना है. Is it feasible to buy land right now? Is it feasible to take a loan from the bank right now? Bank ke interest rate kitne hain? Bank interest rate reduced hue hai ya nahi hue? So keeping in mind all these things that I've just discussed with you, एक financial manager जो होता है, वो daily basis पर financial activities जो है, वो करता है. Finally, a financial manager does a very important task of managing risk. Now, risk क्या है? Risk is basically के जब एक risk, अगर हम कहते हैं कि जी फलानी चीज़ में risk है, that basically means there's some sort of uncertainty involved in doing that particular thing. So जब हम risk की बात करते हैं, let's say कि पाकिस्तान में investment करने, that's a risk these days. पाकिस्तान की political situation stable नहीं है, पाकिस्तान की economic situation stable नहीं है. So why is investment in Pakistan risky these days? It's because that one doesn't know कि जी जो पैसा वो पाकिस्तान में invest करेगा, क्या उसका return मिलेगा या नहीं मिलेगा या सारा का सारा डूब जाएगा. So that is what we mean by risk. और जो एक financial manager होता है, वो risk management भी करता है. वो ये देखता है कि company के finances या company के पैसे को किस जगह पर invest किया जाए, जहाँ पर maximum return और minimum risk हो. So these are a few responsibilities that are conducted by a financial manager. या financial manager जो है, वो in चार domains में रहते हुए अपना काम करता है या अपनी responsibilities को सरंजाम देता है. Now again talking about we were just going to continue our discussion of the responsibilities of a financial manager. जो आपने पिछली स्लाइड देखी, उसमें क्या था? उसमें हमने आपको four areas ग्रुप कर दिए थे जिसके अंदर रहकर एक financial manager जो है वो काम करता है. Those areas were basically the areas of financial management. कि फिर हम financial management ही बात करते हैं, it's going to involve all those things. कि आप अपने investment को कैसे cover up करोगे, आप risk को कैसे manage करोगे, आप अपने लिए finances कैसे secure करोगे, ये सारे areas of financial management हैं. उन areas में रहते हुए एक financial manager जो है वो काम करता है और उसकी certain responsibilities और certain उसके tasks जो हैं वो होते हैं. Now उसमें सबसे पहले जो the very first or maybe the most important responsibility of a financial manager is to increase a company's or a firm's value. Company की या firm की value को increase करना एक financial manager का काम है. Now obviously when the value of a company will increase, that means the profitability of the company will increase. And when the profitability of the company will increase, it will automatically mean के जो आपके shareholders हैं, उनकी wealth जो है, वो भी increase होगी. So when we say that it is the responsibility of a financial manager to increase the value of a firm, we also automatically mean that it is the responsibility of the financial manager to increase the wealth of the shareholders. So that is one of the most important, one of the key tasks of a financial manager. The next thing that a financial manager does is he or she manages the cash flow management. Cash inflow kitna aa raha hai, cash outflow kaise ho raha hai. Agar hum inflow mein revenues ki baat karte hain, sales ki baat karte hain, expenses ki baat karte hain, to aapka jo financial manager hai wo ye dekhta hai ki ji cash inflow jo hai wo kaise ho raha hai, kin kin sources se ho raha hai aur hum usko kaise increase kar sakte hain. Similarly wo cash outflow ko bhi bahut detail mein study karta hai just to see ki cash outflow jo hai
कौन कौन से तरीके से हो रहा है और हम किस तरीके से कैश आउटफ्लो को ज्यादा एफिशिएंट कर सकते हैं कि जी अगर एक्सपेंसेस इतने हैं तो हम किस तरीके से अपने एक्सपेंसेस को मैनेज करें कि हमारे एक्सपेंसेस फर्दर रिड्यूस हो जाए. बिकॉज जितने कम एक्सपेंसेस होंगे ऑटोमेटिकली दैट वुड मीन कि कंपनी इज गोइंग टू हैव मोर प्रॉफिटेबिलिटी और द कंपनी इज गोइंग टू अर्न मोर मनी. सो आपका जो फाइनेंशियल मैनेजर है उसकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी में आता है कि उसको एफिशिएंटली और इफेक्टिवली अपने कैश फ्लोज को मैनेज करना है. कैश इनफ्लो कितना है, कैश आउटफ्लो कितना है, किन जगहों पर आपका पैसा यूज हो रहा है और अगर उसका कैश आउटफ्लो है और आप किन जगहों से अपना कैश इनफ्लो जो है वो इंक्रीज कर सकते हो. द नेक्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ अ फाइनेंशियल मैनेजर इज फाइनेंशियल कंट्रोल. फाइनेंशियल कंट्रोल इज बेसिकली परफॉर्मेंस वर्सेस प्लान्ड रिजल्ट्स. फाइनेंशियल मैनेजर ये देखता है कि कंपनी ने अपने लिए क्या गोल सेट किया था इन टर्म्स ऑफ मॉनेटरी बेनिफिट्स या कंपनी ने अपने लिए क्या फाइनेंशियल गोल सेट किया था. अ फाइनेंशियल गोल कैन बी एनीथिंग. अ फाइनेंशियल गोल कैन बी इंक्रीजिंग प्रॉफिट्स बाय 10%. अ फाइनेंशियल गोल कैन बी रिड्यूसिंग योर एक्सपेंसेस बाय 20%. अ फाइनेंशियल गोल कैन बी दैट इंक्रीजिंग योर इक्विटी बाय 5%. अ फाइनेंशियल गोल कैन बी के इंक्रीजिंग योर एसेट्स करंट एसेट्स बाय 2.5%. सो फाइनेंशियल गोल इज एनी गोल विच इज एक्सप्रेस्ड इन टर्म्स इन मॉनिटरी वैल्यू विच इज एक्सप्रेस्ड इन मॉनिटरी टर्म्स. सो जो एक फाइनेंशियल मैनेजर होता है तो उसका फाइनेंशियल कंट्रोल जो है वो भी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है. फाइनेंशियल कंट्रोल में क्या होगा, उसमें एक तरफ आपका फाइनेंशियल गोल आ जाएगा या आपने जो अपने लिए चीज़ें ऑब्जेक्टिव अपने लिए प्लान किए हैं वो आ जाएंगे. एंड देन आपका फाइनेंशियल मैनेजर आपकी करंट परफॉर्मेंस को भी देखेगा और फिर करंट परफॉर्मेंस को आपके प्लान्ड जो आपका प्लान्ड गोल था या प्लान्ड परफॉर्मेंस थी उसके साथ कंपेयर करेगा टू सी इफ द ऑर्गेनाइजेशन हैज़ अचीव्ड व्हाट वाज मेंट टू बी अचीव्ड. टू सी कि अच्छा हमने ये अचीव करना था और हमने ये अचीव किया, क्या हमने जो अचीव करना था वो अचीव कर लिया. अगर कर लिया तो वेल एंड गुड, अगर नहीं किया तो फिर यू स्टार्ट एनालाइजिंग कि भाई क्यों नहीं किया, क्या वजूहात हुई कि नहीं हुआ, क्या वजूहात हुई कि प्रॉब्लम्स पड़ी. सो फाइनेंशियल मैनेजर की फाइनेंशियल कंट्रोल की भी एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. अ फाइनेंशियल मैनेजर फॉर एग्जाम्पल, अ फाइनेंशियल मैनेजर विल सी के जी हमारा उसने प्लान किया कि हमारे सेल्स रेवेन्यूज इतने होने चाहिए. एट द एंड ऑफ द ईयर जब उसने सेल्स रेवेन्यू एक्चुअल देखे तो भाई इतने तो नहीं थे. देन द फाइनेंशियल मैनेजर स्टार्ट्स एनालाइजिंग कि सेल्स रेवेन्यूज क्यों नहीं इतने थे, क्योंकि प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी नहीं थी. प्रोडक्ट की क्वालिटी इतनी अच्छी क्यों नहीं थी, क्योंकि प्रोडक्शन अच्छी क्यों नहीं थी. प्रोडक्शन इतनी अच्छी क्यों नहीं थी, क्योंकि रॉ मटेरियल हमने खराब लिया था. रॉ मटेरियल हमने क्यों खराब लिया था, बिकॉज हमने सब स्टैंडर्ड रॉ मटेरियल है, क्योंकि हमारे पास इतना पैसा नहीं था. फिर फाइनेंशियल मैनेजर ये क्वेश्चन करता है कि भाई अगर पैसा नहीं था तो हम लोन की तरफ क्यों नहीं गए, या हम डेट फाइनेंसिंग की तरफ क्यों नहीं गए, या हमने शायद शेयर्स और इशू कर देते, हमने वो क्यों नहीं इशू किए. सो अ फाइनेंशियल मैनेजर बेसिकली कंट्रोल्स द फाइनेंशियल एस्पेक्ट ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन. सीज बाय फर्स्ट प्लान्स फॉर द ऑर्गेनाइजेशन फाइनेंशियली एंड देन ऑल्सो सीज दैट वाई दोज financial goals if they were met well and good, and if they were not met then the financial manager sees ke why were the financial goals not met. Again financial control ke ek backbone jo hai wo budget hoti hai, because jab aap plan kar rahe hote hain then you are planning with respect to the budget that you are making. Aap budget ki basis par hi planning kar rahe hote hain. Aap budget mein ye bata rahe hote, jaise humne pichle lecture mein bhi baat ki, ki aapke sales revenues kitne honge ya aapki sales per unit kitni hongi, aur sales par phir aapko depend karta hai ki aap कितना रेवेन्यू रिसीव करोगे. सो जब भी आप फाइनेंशियल कंट्रोल करेंगे और फाइनेंशियल कंट्रोल में भी जब आप ये प्लान्ड रिजल्ट्स की बात करेंगे जो कि आपने ऑलरेडी पहले से प्लान्ड कर दिए हैं, वहां पर आपका जो बजट है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा. नेक्स्ट थिंग इज कि जी जो फाइनेंशियल मैनेजर होता है वो फाइनेंशियल प्लानिंग भी करता है. फाइनेंशियल प्लानिंग इज बेसिकली स्ट्रैटेजीज टू रीच गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स. एज आई सेड अर्लियर एज वेल, जो कि मैंने अभी आपको एक्सप्लेन भी किया कि एक फाइनेंशियल मैनेजर जो होगा वो जब फाइनेंशियल कंट्रोल से पहले, बल्कि दिस स्टेप जो ये वाला जो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है दैट शुड हैव कम समवेयर हेयर, बिकॉज आप पहले फाइनेंशियल प्लानिंग करते हैं और उसके बाद आप फाइनेंशियल कंट्रोलिंग करेंगे. सो फाइनेंशियल प्लानिंग इज बेसिकली मेकिंग plans, making strategies to reach the goals that you have set for yourselves. और जब आप financial planning की बात करेंगे तो उसमें एक बहुत important document होता है जिसको हम कहते हैं financial plan. और financial plan बनाने की जो responsibility है वो भी आपके financial manager के पास आएगी. Now question is, financial plan क्या चीज़ है? Financial plan is basically a comprehensive black and white document which
clearly tells individuals, which clearly tells investors, which clearly tells the organization as to how much does the company need to meet immediate needs. Kya kitna paisa company ko chahiye apni existing needs ko meet karne ke liye. Wo existing needs jo hoti hai wo multiple ho sakti hai. They could be with reference to the raw material that you have to buy. They could be with reference to the technology that you have to buy. They could be with reference to the machinery that you have to buy. They could be with reference to the salaries that you need to pay to people, or they could be with reference to the people that you need to hire for your organization. So the very first thing that the financial plan tells is that aapko aapki organization ko kitna paisa chahiye to effectively meet their existing or their immediate needs. Achha, that's question number one that the financial plan answers. Question number two is, when will it need more funds? It needs to specify, or the financial plan needs to specify a timeline ki usko kis kis waqt paiso ki zarurat hai. June 2012, December 2012, October 2013 may company ko paise ki requirement hogi. Now these needed funds can be or may be used for various purposes. Aapne jab machinery khareedni hai, jab log hire karne hai, jab building khareedni hai, jab maybe nayi factory kholni hai, to aapko funds chahiye honge. Lekin ye funds ki jo date hai, ya specific jo time hai, ya specific jo point hai jis point par aapko ye funds chahiye hain, wo aap apne financial plan mein specify karte hain. The third thing that a financial plan does is that it basically specifies what are the sources for short-term and long-term funds. So the third or the very most important thing that a financial plan says is ki acha humne ye to bata diya ki hame kitne funds chahiye to meet our immediate needs. Humne ye bhi bata diya ki wo funds hame kis kis time par chahiye. Lekin question is ki wo funds hame milenge kahan se. Yahan par aapka financial plan ye batata hai ki aapke jo short-term funds hain wo is jagah se mil sakte hain aur aapke long-term funds jo hain wo aapko is jagah se mil sakte hain. Agar aapne short-term funds ki baat karni hai to aap bank se loan se le sakte hain. Agar aapne long-term funds ki baat karni hai to aap bonds issue kar sakte hain. So basically a financial plan jo hai wo ye bhi batayega ki jo agar aapko jo paisa chahiye hai wo aap kis sources se generate kar sakte hain. Agar wo short-term hai to wo kaun-kaun se sources hain, aur phir un sources mein bhi phir aap pros and cons dekhte ho, cost benefit analysis karte ho to see ki kaun sa sabse acha source of fund hai. Similarly, jab aap long term funds ki taraf jate ho to wahan par bhi aap yahi dekhte ho ki which is the best source of long term funding available to the company. So aapka financial plan jo hai wo aapke liye ye teen different type ke questions answer karega. First up, ki aapko kitne paise ki zarurat hai. Second up, wo jo aapko paisa chahiye hai wo aapko kis time par chahiye. You need to specify the exact point when you need the money. And the third thing that a financial plan will specify is ke jo paisa aapko chahiye hai, jis time par aapko chahiye hai, wo aap kahan se generate karenge, ya kahan se, what would be the sources of funds jo ke long term bhi ho sakte hain aur jo ke short term bhi ho sakte hain. Now the next thing that we are going to do in this particular chapter is ke jo company, again jab hum funds ki baat karte hain to company funds use bhi karti hai और कंपनी फंड्स लेती भी है. इसका मतलब है कि कंपनी के सोर्सेज ऑफ फंड्स भी होते हैं और कंपनी के एक्सपेंडिचर्स भी होते हैं. नाउ व्हेनेवर वी आर टॉकिंग ऑफ एक्सपेंडिचर्स, वी बेसिकली मीन द अमाउंट ऑफ मनी जो कि कंपनी ने स्पेंड किया है या यूज किया है या खर्च किया है. और जब हम सोर्सेज की बात करते हैं तो दैट इज बेसिकली द अमाउंट ऑफ मनी दैट द कंपनी नीड्स और रिक्वायर्स. अगेन विद रेफरेंस टू द last chapter that we've done in the last lecture, ke ji jo aapke expenditures honge wo aapke cash outflows hongi aur jo aapke sources of funds honge wo basically aapki cash inflows hongi. Now hum apne aage ke sare discussion ko isi tarike se bifurcate karenge. Sabse pehle hum expenditures ki baat karenge ki company ka jo cash outflow hai wo kin kin tarikon se hota hai aur us cash outflow ko pura karne ke liye company jo hai kaun kaun se sources of funds use करती है. फिर हम बिल्कुल इसी तरीके से हम लॉन्ग टर्म एक्सपेंडिचर्स की बात करेंगे, कंपनी के लॉन्ग टर्म एक्सपेंडिचर्स कौन कौन से हैं और उनको पूरा करने के लिए आपकी जो कंपनी है वो कौन कौन सी सोर्सेज ऑफ फंड्स
funds ko use kar sakti hai. Now the very first thing that we will talk about is short term expenditures and long term expenditures. So jo company paisa kharch karti hai, aap usko do different groups mein divide kar sakte hain. Short term expenditures wo expenditures hote hain jo ki daily basis par hote hain, jo ki ongoing basis par hote hain, aur jinka jo duration hai wo a year or less than a year hoti hai. On the other hand, aapke long term expenditures jo hote hain wo expenditures hote hain jo ki daily nahi hote, jo ki ongoing nahi hote, jinki useful life jo hoti hai wo bahut zyada hoti hai, jo ki bahut arse ke liye istemal hote hain aur jo ki bahut expensive hote hain aur jinki jo useful life hai wo more than matlab ki more than 1 year hoti hai, anywhere between 1 year plus and onwards. So that those are called as your long term expenditures. Now jab aap long term expenditures ki baat karte hain to usme aapke teen different types ya char panch different types ke expenditures aate hain. Unme se sabse pehla expenditure operating needs hai. Aapko wo cheeze hain jo ki aapko apni product ki manufacturing karne ke liye ya apne business ko daily basis par chalane ke liye ya apne business ko daily basis par run karne ke liye jo aapki needs hain ya jo aapke expenditures hain ya jo आपके खर्चे हैं वो आपकी ऑपरेटिंग नीड्स में आता है. सो अगर आपको आपकी टेक्सटाइल कंपनी है और आपको डाई चाहिए तो वो एक ऑपरेटिंग नीड होगी. सिमिलरली आपको कॉटन चाहिए तो वो आपकी ऑपरेटिंग नीड होगी. सिमिलरली आपको ऑयल चाहिए सो दैट यू कैन पुट दैट ऑयल इन मशीनरीज विच आर बीइंग यूज्ड टू प्रोड्यूस क्लॉथ, दैट इज़ अगेन गोइंग टू बी एन ऑपरेटिंग नीड. सो ऑपरेटिंग नीड्स आर बेसिकली और ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर्स आर बेसिकली दोज एक्सपेंडिचर्स विच आर डन और मेड ऑन शॉर्ट टर्म बेसिस and which are made on ongoing basis, and they relate to the daily working of the organization, or they relate to the manufacturing of the product that the company is producing. So aap jo kharcha wahan par karte hain wo aapka short term expenditure hota hai, ya usko kabhi kabhi operating expenditure bhi kehte hain. Operating expenditure ke baad the second short term expenditure that the company can incur is accounts payable. Accounts payable hum already last lecture mein bahut detail mein discuss kar chuke hain. Accounts payable is basically the money that you owe to other people. अगर आपकी कंपनी ने एक लोन लिया है किसी एक्स वाई जी इंडिविजुअल से, तो वो जो लोन आपने लिया है वो बेसिकली अकाउंट पेबल है. वेयर बाय एन अकाउंट पेबल इज प्रॉमिस टू पे प्रॉमिस दैट द बोरोअर मेक्स टू द लेंडर दैट द बोरोअर विल पे द स्पेसिफाइड अमाउंट एट सम फ्यूचर डेट. सो उसको हम अकाउंट्स पेबल कहते हैं. और ऑर्गेनाइजेशन में अकाउंट्स पेबल बहुत सारे होते हैं. आपने रॉ मटेरियल खरीदा, रॉ मटेरियल की इमीजिएट पेमेंट नहीं की तो वो आपका अकाउंट पेबल बन गया. सो अकाउंट पेबल इज योर सेकेंड टाइप ऑफ शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर. द थर्ड टाइप ऑफ शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर दैट द कंपनी हैज इज अकाउंट्स रिसीवेबल. नाउ अकाउंट्स रिसीवेबल आर बेसिकली द मनी दैट यू आर रिसीविंग फ्रॉम योर कस्टमर्स. और अकाउंट्स रिसीवेबल इज बेसिकली द क्रेडिट दैट यू हैव गिवन टू योर कस्टमर्स. सो अकाउंट रिसीवेबल के केस में आप जो हैं वो लेंडर हैं और एक एक्स वाई जी पार्टी जो है वो बोरोअर है, और उस बोरोअर ने आपको अभी तक पैसा नहीं दिया है. सो अकाउंट रिसीवेबल इज द मनी दैट यू विल रिसीव, और अकाउंट रिसीवेबल इज द मनी दैट अदर पीपल हैव बोरोड फ्रॉम यू एंड दे विल बी paying to you. At this point in time, you can ask me this question कि जी account receivable तो cash inflow होता है, asset side पर हम रखते हो तो पैसा आ रहा होता है आपके पास, right? तो फिर यहाँ पर expenditure में क्यों चला गया, यहाँ पर ये short term expenditure क्यों है? इस सवाल का जवाब देने के लिए let's just use an example, a very simple example. Let's say कि जी हमारी grocery store है और हम लोगों ने एक एक्स वाई जी कंपनी से हमने जूसेस खरीदे हैं. अब मेरी ग्रोसरी स्टोर ने उस एक्स वाई जी कंपनी से कहा कि जी वी कांट, अब आप हमें 5 कार्टन्स ऑफ जूसेस ड्रॉप कर दें, लेकिन हम आपको पेमेंट जो करेंगे वो 15 दिन के बाद करेंगे. ठीक हो गया. अब उस एक्स वाई जी कंपनी के लिए तो अकाउंट रिसीवेबल बन गया बिकॉज उसने चीज़ तो ड्रॉप कर दी, गुड्स और प्रोडक्ट्स तो ड्रॉप कर दी उस ग्रोसरी स्टोर पर, लेकिन उसको पेमेंट नहीं मिली. तो उस एक्स वाई जी कंपनी के लिए जो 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 उसने क्रेडिट दिया वो ऑटोमेटिकली उसके लिए अकाउंट रिसीवेबल बन गया बिकॉज द ग्रोसरी स्टोर हैज़ मेड अ प्रॉमिस दैट द ग्रोसरी स्टोर will pay to the XYZ company at some future specified date. ठीक हो गया, यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई. अब स्टोरी में ट्विस्ट ये है कि जो आपकी XYZ company है
उसने जो वो जूसेस प्रोड्यूस करे उसके लिए उन्होंने शुगर यूज करी, ठीक हो गया। उन्होंने शुगर जो है वो तो उन्होंने किसी से खरीदी होगी, उसकी उन्होंने उसको उस जिससे उसने खरीदी है शुगर उसको पेमेंट भी करनी होगी। अब एक्स वाई जी कंपनी ने उस शुगर मैन्युफैक्चरर को पेमेंट कहाँ से करनी थी? फ्रॉम द अमाउंट दैट द एक्स वाई जी कंपनी वुड हैव रिसीव्ड फ्रॉम द ग्रोसरी स्टोर। लेकिन मसला ये है कि ग्रोसरी स्टोर वाले ने तो अभी तक पेमेंट की नहीं, उसने तो 15 दिन के बाद पेमेंट करनी है। तो फिर क्या करता है कि आपका जो एक्सवाईजी कंपनी कहती है कि चलो वो जो पेमेंट तो बाद में आती रहेगी, मैं अभी अपने अकाउंट से या अपनी जेब से अपने शुगर मैन्युफैक्चरर को उसके शुगर की प्राइस दे देता हूँ, शुगर के पैसे दे देता हूँ। जब ये होता है तो आपका अकाउंट रिसीवेबल जो है वो शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर बन जाता है। बिकॉज व्हाट दैट एक्स वाई जी कंपनी इज डूइंग इज असूली तौर पर द राइट वे वाज कि आपका ग्रोसरी स्टोर उसको पेमेंट करता, उसी पेमेंट में से आप अपने एक्सपेंसेस या जो आपकी शुगर की कॉस्ट थी उस पेमेंट से निकालते और शुगर मैन्युफैक्चरर को दे देते। एक्स वाई जी कंपनी को अपनी जेब से कुछ नहीं देना पड़ता। लेकिन अकाउंट रिसीवेबल के केस में आपकी ग्रोसरी स्टोर ने इमीडिएट पेमेंट नहीं की एक्स वाई जी कंपनी को, और फिर एज अ रिजल्ट ऑफ विच एक्स वाई जी कंपनी ने अपने अकाउंट्स में से अपनी जेब में से कहीं और से पैसे लेकर शुगर मैन्युफैक्चरर को पैसे उसके वापस किए या पैसे उसके पे किए। सो दैट इज वाई टिल द टाइम कि आपको अकाउंट रिसीवेबल आपके मैच्योर नहीं होते, टिल द टाइम कि आपको अकाउंट रिसीवेबल की पेमेंट नहीं मिलती है, आपके अकाउंट रिसीवेबल जो होते हैं वो शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर्स जो हैं वो बन सकते हैं। सो आई होप दैट आई हैव मेड माई सेल्फ वेरी वेरी क्लियर कि क्या वजह है कि अकाउंट रिसीवेबल जो कि कैश इनफ्लो है उसको आप इन शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर्स में क्यों लिखते हैं। Think about it for a second and then I'll move forward. Accounts receivables are basically short-term expenditures only for the duration जब तक आप actual अपना receivable को materialize नहीं करते या उसको mature नहीं करते, और जब तक वो mature नहीं होता है company को payments तो करती रहनी पड़ती, जो जो product बनाई है उस product को बनाने में जो raw material use हुआ है उसकी payments तो company को करनी ही है, right? So company अपनी जेब से अपने account से अपने पैसे या कहीं और से पैसे लेकर उन लोगों को उन सप्लायर्स को पैसे देती है। इस केस में आपके अकाउंट्स रिसीवेबल्स जो हैं वो आपके शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर्स बन जाते हैं। ना जब आप अकाउंट्स रिसीवेबल की बात करेंगे तो आप क्रेडिट पॉलिसी की भी बात करेंगे। क्रेडिट पॉलिसी इज बेसिकली दैट जजिंग और सीइंग कि आप किन टर्म्स या किन कंडीशंस में किसी इंडिविजुअल को क्रेडिट देंगे, या टू सी के जी क्या ये इंडिविजुअल इतना क्रेडिट वर्दी है, क्या ये इंडिविजुअल इतना क्रेडिबल है, इतना ऑनेस्ट है कि इसको क्रेडिट दिया जाए, कि इसको कहा जाए कि अच्छा तुम अभी नहीं कल पेमेंट करना। दैट इज़ व्हाट क्रेडिट पॉलिसी इज। एंड अगेन डिपेंडिंग अपॉन कि आपका इंडिविजुअल कितना क्रेडिट वर्दी है, कितना क्रेडिबल है, आपकी क्रेडिट पॉलिसी जो है वो सॉफ्ट या आपकी क्रेडिट पॉलिसी स्ट्रिक्ट हो सकती है। ना जब हम क्रेडिट पॉलिसी की बात करेंगे तो इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म होती है जिसको कहते हैं 2-10 नेट 30। और जब स्पेशली डिफरेंट बिजनेसेस या डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस एक दूसरे को क्रेडिट देती हैं तो उसमें ये 2-10 नेट 30 की जो टर्म है उसको यूज करती हैं। 2-10 नेट 30 क्रेडिट पॉलिसी का मतलब ये है दैट द इंडिविजुअल जिसने जिसने पैसे देने हैं उसके पास 30 डेज का टाइम है टू पे द एंटायर अमाउंट। हाउएवर अगर वो ऑर्गेनाइजेशन 10 डेज में अपनी पूरी पेमेंट क्लियर करती है तो उस केस में उसको 2% डिस्काउंट मिलता है। फॉर एग्जांपल कि हमने भी ग्रोसरी स्टोर और एक्स वाई जी कंपनी की बात की थी जिसने जहाँ पर एक्स वाई जी कंपनी ने ग्रोसरी स्टोर को जूसेस दिए थे, राइट? और उन जूसेस की लेट्स अ वेरी सिंपल केस, उन 5 कार्टन्स ऑफ जूसेस की कॉस्ट जो थी वो 1,000 रुपीज़ थी। Now that means के उस एक्स वाई जी कंपनी के लिए अकाउंट्स रिसीवेबल्स जनरेट हुए हैं वेयर बाय द ग्रोसरी स्टोर हैज़ टू पे एन अमाउंट ऑफ 1,000 रुपीज़ टू द एक्स वाई जी कंपनी। अब जो टर्म ऑफ क्रेडिट साइड है वो 2-10 नेट 30 था। इसका मतलब है कि अगर ग्रोसरी स्टोर 30 डेज में पेमेंट करेगा जो कि उसको करनी है तो वो 1,000 रुपीज़ ही पे करेगा। लेकिन अगर ग्रोसरी स्टोर फर्स्ट 10 डेज में पेमेंट करता है तो फिर उस ग्रोसरी स्टोर को सिर्फ 980 रुपीज़ पे करने होंगे बिकॉज दैट ग्रोसरी स्टोर विल बेनिफिट फ्रॉम अ 2% डिस्काउंट। वाई वुड एक्स वाई जी कंपनी गिव अ 2% डिस्काउंट टू द ग्रोसरी स्टोर? जस्ट टू मोटिवेट द ग्रोसरी स्टोर टू मेक पेमेंट्स विद इन द फर्स्ट 10 डेज। सो दैट इज वॉट इज मेंट बाई 2-10
एंड नेट 30, दैट द जो जो आपका बोरोअर है वो उसको 2% डिस्काउंट मिलेगा इफ दैट बोरोअर पेज विद इन 10 डेज. अगर 10 डेज की ड्यूरेशन ख़त्म हो गई है तो 11th से 30th डेज में अगर पेमेंट होगी तो वो पूरी अमाउंट की होगी और उस पर कोई डिस्काउंट नहीं लगेगा. सो 210 नेट 30 का जो कॉन्सेप्ट है, इट इज़ बेसिकली दैट मोटिवेटिंग फैक्टर्स विच सॉर्ट ऑफ मोटिवेट्स द बोरोअर्स टू पे अर्ली सो दैट उनको वो उस डिस्काउंट से फ़ायदेमंद हो फायदा उठा सकें या द डिस्काउंट वुड बेनिफिट देम इफ दे वुड पे अर्ली. The last type of short-term expenditure that companies have is inventory. Again, आप जब inventory लेते हैं या inventory बनाते हैं, चाहे वो inventory raw material की हो या वो inventory finished goods की हो, अगर आप inventory की बात करेंगे तो inventory के reference से आपको inventory जो है वो आपका short-term expenditure है. Because अगर आपने raw material भी खरीद कर उसको as an inventory put up किया है, तब भी आपने उसकी payment दी है, उसको payment suppliers को आपने पैसे दिए हैं, तो आपका short-term expenditure हो रहा है. अगर आपने फिनिश गुड्स के रेफरेंस से भी बात करें तब भी आपका एक्सपेंडिचर हो रहा है, बिकॉज उस इन्वेंट्री को वेयरहाउस में रखना, उसको स्टोर करना, उसको ट्रांसपोर्ट करना, ये सब आपके एक्सपेंडिचर्स हैं. और इन्वेंट्री से रिलेटेड आपके बहुत सारे एक्सपेंसेस होते हैं जो कि आपके शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर्स हैं. सो ऑल द एक्सपेंसेस, ऑल द कॉस्ट विच द कंपनी इनकर्स विद रेफरेंस टू द इन्वेंट्री आर बेसिकली योर शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर्स. नाउ जब हम बात करेंगे फैक्टर्स इन शॉर्ट टर्म नीड्स के, जी जब हम शॉर्ट टर्म नीड्स अकाउंट्स रिसीवेबल, अकाउंट्स पेएबल, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस या इन्वेंट्री की बात करेंगे, तो उसमें आपको दो तीन चीज़ें देखनी पड़ती हैं. वो दो तीन चीज़ें क्या हैं? फर्स्ट स्टेप इज़ अ वर्किंग कैपिटल. नाउ वर्किंग कैपिटल की के बारे में हम लास्ट चैप्टर में बात कर चुके हैं. वर्किंग कैपिटल इज़ बेसिकली योर करंट एसेट्स माइनस योर करंट लाइबिलिटीज. मतलब कि अगर आप अपनी सारी लाइबिलिटीज पे ऑफ कर दें तो आपके पास कितना करंट एसेट जो है वो बचता है, या अगर अपनी सारी लाइबिलिटीज फारिग कर दें, सारी लाइबिलिटीज को पे ऑफ कर दें, तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के पास कितना कैश या कितना एसेट्स या कितना पैसा जो है वो पीछे बचता है. नाउ व्हाई आर वी टॉकिंग अबाउट वर्किंग कैपिटल हियर? बिकॉज वर्किंग कैपिटल इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू मीट योर शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर नीड्स. चाहे वो ऑपरेटिंग एक्सपेंसिस हो, उनको भी आप वर्किंग कैपिटल से मीट करते हैं, चाहे वो आपके अकाउंट्स पेएबल, अकाउंट्स रिसीवेबल या इन्वेंट्रीज हो, आप इन सब एक्सपेंडिचर्स को, आप इन सब एक्सपेंसेस को अपने वर्किंग कैपिटल से ही मीट करते हैं. वर्किंग कैपिटल इज बेसिकली कि ऑर्गेनाइजेशन के पास कितना पैसा रह गया है अपनी सारी लाइबिलिटीज को पे ऑफ करने के बाद. अगर वर्किंग कैपिटल नहीं होगा तो जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है वो अपनी शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर नीड्स को मीट नहीं कर सकेगी. बस और अगर वर्किंग कैपिटल बहुत ज़्यादा हो जाएगा, उस केस में मतलब है कि भाई आपके शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर्स तो मीट हो गए फिर भी कंपनी के पास पैसा बाकी है, और अगर कंपनी के पास पैसा आइडल बाकी है तो वो कंपनी के लिए अच्छा नहीं है, बिकॉज दैट मीन्स दैट द कंपनी इज लूजिंग ऑन सम सॉर्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी. द कंपनी इज लूजिंग ऑन एन अपॉर्चुनिटी वेयर बाय द कंपनी कुड हैव मेड मोर मनी, कुड हैव एडेड वैल्यू टू इट्स फाइनेंशियल रिसोर्सेज. सो दैट इज हाउ वी रिलेटेड द वर्किंग कैपिटल विद द शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर्स, कि आप वर्किंग कैपिटल के थ्रू ही अपने शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर्स को कवर अप करते हो या अपने शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर्स को पे करते हो. ना जब आप वर्किंग कैपिटल की बात करेंगे तो वर्किंग कैपिटल में आपकी दो चीज़ें ऐड होंगी, या वर्किंग कैपिटल कैलकुलेट करने में आप दो चीज़ें जो हैं वो ऐड करेंगे. फर्स्ट थिंग इज गेट Whenever you're calculating the working capital, it is your current assets minus your current liabilities. लेकिन इसके बाद जो figure आएगी उसमें आप अपनी inventories को add करेंगे, because inventories is ready cash for you that is available to you. उसके बाद आप उसमें से accounts receivable को add करेंगे. Now accounts receivable में से आप पहले अपने accounts payable minus करेंगे, उसके बाद जो amount आपके पास आएगी वो आप working capital में add करेंगे. Only then you will have the right amount of your working capital. So, जब भी आप working capital calculate कर रहे हो to meet your short-term expenditure needs, आप अपने current assets को current liabilities से minus करते हैं, or the other way around, आप अपनी current liabilities को अपने current assets से minus करते हैं, और उस figure में फिर अपनी inventories add करते हैं, और account receivable भी add करते हैं. Accounts receivable add करने से पहले आप accounts receivable में से अपने accounts payable minus कर देते हैं. मतलब ये कि जितना पैसा मुझे
पास आएगा उसमें से मैं पहले ही डिडक्ट कर लूँ कि कितना पैसा मैंने लोगों को देना है. सो करंट एसेट्स माइनस योर करंट लाइबिलिटीज विल बी देन एडेड टू योर वर्किंग कैपिटल फिगर और द वर्किंग कैपिटल अमाउंट. और फिर अगेन वर्किंग कैपिटल जो आप यूज करते हैं दैट इज बेसिकली यूज टू finance your short-term expenditure needs. Now, short-term expenditures ke baad aapke long-term expenditures aaye. Long-term expenditures are those expenditures which the company incurs for a period of time which is more than 1 year. So, anything which is bought, jiski useful life ek saal se zyada hai, wo aapke long-term expenditures hain. Usme aapki building, usme aapki machinery, usme aapka land, usme agar aapne koi nayi technology khareedi hai, ye saare aapke long term expenditures hain. Now long term expenditures ke certain characteristic ya features hote hain. First up they are also called as your capital expenditures. Jaise humne baat ki thi na jab humne short term expenditures kiye the ki wo operating expenses hote hain, ya short term expenditures are sometimes called as operating expenditures. Bilkul usi tarike se aapke jo long term expenditures hote hain hum unko capital expenditures kehte hain. So any long term expenditure can be called a capital expenditure. Capital expenditures are those expenditures which cannot be normally converted into cash. उनकी liquidity इतनी ज़्यादा नहीं होती, वो readily cash में convert नहीं हो सकते. Let's say आपने building खरीदी है, building yes is an asset, yes आपने उस building को खरीदने के लिए बहुत सारा पैसा खर्च किया, लेकिन अगर आप उस building को बेचना चाहेंगे और उस building को cash में convert करना चाहेंगे तो ज़रूरी नहीं है कि वो building जो है वो immediately या फौरी cash में convert हो जाए. आप economic situation देखते हो, आप और बहुत सारी चीज़ें देखते हो और ये हो सकता है कि आप बिल्डिंग को इमीडिएटली या जल्दी में कैश में कन्वर्ट ना कर सको. सिमिलरली मशीनरी आपने खरीदी, दैट्स अ कैपिटल एक्सपेंडिचर, वो भी कैश में कन्वर्ट नहीं हो सकती. आपने लैंड को खरीदा है, दैट्स अ कैपिटल एक्सपेंडिचर, वो भी बहुत जल्दी से कैश में कन्वर्ट नहीं हो सकता. The next characteristic of a capital expenditure is that they require large investment. Aapne building khareedni, it's not going to cost you 15,000, it's not going to cost you 100,000, it's going to cost you millions and billions of rupees. Similarly, you're buying a new machinery for your textile mill, that will cost you a lot of money, a huge amount of money. You're buying a piece of land, that will cost you, making a building, that will cost you a large amount of money. Aap bahut paisa kharch karke, lakho, millions, billions kharch karke, अपनी जो बिल्डिंग है वो आप बनाते हैं. सो वेन एवर वी टॉकिंग ऑफ कैपिटल एक्सपेंडिचर्स दे रिक्वायर वेरी लार्ज सम ऑफ इन्वेस्टमेंट, दे रिक्वायर अ ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी फॉर द फ्रॉम द ऑर्गेनाइजेशन टू बाय देम टू बिल्ड देम. Next is ke with reference to your long term expenditures or with reference to your capital expenditures, they are binding long term commitments made by the company for its funds. Ki agar koi company let's say building khareedti hai ya building banati hai for that matter, building banana company ke liye ek long term commitment hai. Jahan par jab wo building bana rahi hoti hai company to wo us par apna jo paisa invest kar rahi hoti hai wo long term ke liye invest kar rahi hoti hai. So all the capital expenditures, land ho, building हो, मशीनरी हो या कोई और हो, वो बेसिकली कंपनी के लिए एक लॉन्ग टर्म बाइंडिंग कमिटमेंट हो जाती है. अगर कंपनी को लैंड खरीदे तो इसलिए नहीं खरीदती कि हफ्ते के बाद बेच दूंगी या साल के बाद बेच दूंगी, वो इसलिए खरीदते कि उसको 5 साल के बाद, 3 साल के बाद, 10 साल के बाद बेचूंगा या बेचूंगी ताकि उस पर आपको आपकी कंपनी को बेनिफिट मिले. या लैंड वो इसलिए नहीं खरीदती कि उसको बेचना, लैंड वो इसलिए खरीदती है कि कल को फ्यूचर में उस पर अपनी बिल्डिंग या अपनी फैक्ट्री बिल्ड की जा सकती है. सो वेन एवर अ कंपनी मेकिंग expenditures with reference to long term expenditures, yeah, the company is spending money with reference to buying assets jinki long term life hoti hai, to us reference se wo jo aapke long term expenditures hote hain wo ek binding long term commitments hote hain jahan par company jo hai ek long term ke liye apne paise ko ek particular cheez mein invest kar deti hai ya ek particular cheez mein laga deti hai aur usko bar bar usko liquidate nahi kiya ja sakta. That is why this particular point is basically taken into account with this particular point. Since it is a binding long-term commitment of the company's funds, that is why, or long-term binding commitment क्यों है company के funds की, क्योंकि आपके जो long-term expenditures हैं they cannot be, और आपके ये long-term assets जो हैं जिनको लेने के लिए आपने long-term expenditures किए हैं they cannot be normally converted into cash very quickly. आप उनको बहुत जल्दी
कैश में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं. सो दीज आर अ फ्यू एग्जांपल्स और अ फ्यू टाइप्स और कैरेक्टरिस्टिक्स जो कि आपके लॉन्ग टर्म एक्सपेंडिचर्स होते हैं. इसका मतलब क्या हुआ कि कंपनी जो है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो है, वो उसके अगर हम कैश आउटफ्लोज या कैश एक्सपेंडिचर्स की बात करेंगे तो वो एक्सपेंडिचर्स जो है वो शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म हो सकते हैं. शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर्स को आप ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर्स कहते हैं, जिसमें आपके अकाउंट्स पेएबल, आपके अकाउंट्स रिसीवेबल और आपकी इन्वेंट्रीज आती हैं. और आपके लॉन्ग टर्म एक्सपेंडिचर्स को आप कैपिटल एक्सपेंडिचर्स कहते हैं, जिसमें आपका लैंड, बिल्डिंग, मशीनरी वगैरह आती है. देयर लॉन्ग टर्म कमिटमेंट्स, ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी इज इन्वेस्टेड और आप उनको रेडिली कैश में कन्वर्ट नहीं कर सकते. सो इस पॉइंट इन टाइम पर हमने क्या किया, हमने अपनी एक टाइप की डिस्कशन को एंड किया. हमने ये डिसाइड कर लिया, हमने ये बात कर ली कि कोई भी कंपनी हो, उसके जो एक्सपेंडिचर्स होते हैं या जो कैश आउटफ्लोज होती हैं, वो कौन कौन सी टाइप की होती हैं. वो लॉन्ग टर्म भी होती हैं, वो शॉर्ट टर्म भी होती हैं. नाउ द नेक्स्ट पार्ट ऑफ आर लेक्चर विल कवर द सोर्सेज ऑफ फंड्स. कि अगर हम शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर्स की बात करते हैं तो शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर्स को मीट करने के लिए आपके शॉर्ट टर्म फंड्स होते हैं. अकाउंट्स पेएबल हैं, अकाउंट्स रिसीवेबल है, इन्वेंट्रीज की कॉस्ट है, डेली ऑपरेशंस की कॉस्ट है, उनको हम मीट कैसे करेंगे, उनके लिए हम पैसा कहाँ से लेकर आएंगे. दैट इज व्हाट वी कॉल एज द सोर्सेज ऑफ फंड्स. और सोर्सेज ऑफ फंड्स को भी हम शॉर्ट टर्म सोर्सेज ऑफ फंड्स और लॉन्ग टर्म सोर्सेज ऑफ फंड्स में डिवाइड करेंगे. नाउ वन ऑफ द वेरी फर्स्ट शॉर्ट टर्म सोर्सेज ऑफ फंड्स दैट इज अवेलेबल टू एनी कंपनी इज अ ट्रेड क्रेडिट. ट्रेड क्रेडिट की डिफरेंट टाइप्स भी होती हैं. लेट अस जस्ट फर्स्ट टेल यू कि ट्रेड क्रेडिट क्या होता है. ट्रेड क्रेडिट इज लाइक, लेट्स से कि अगेन गोइंग अ लिटिल ऑफ ट्रैक, इज ट्रेड क्रेडिट ये होता है कि जी दो फ्रेंड्स हैं, एक फ्रेंड ने दूसरे फ्रेंड को लोन दिया तो वो ट्रेड क्रेडिट, वो एक क्रेडिट हो गया, लोन हो गया, राइट. ऑन द अदर हैंड इसी अरेंजमेंट को अगर आप कंपनीज के परस्पेक्टिव से बात करें कि एक कंपनी ने दूसरी कंपनी को क्रेडिट दिया, एक कंपनी ने दूसरी कंपनी को लोन दिया, तो उसको आप ट्रेड क्रेडिट कहते हैं. फॉर एग्जाम्पल, जो आपके ग्रोसरी स्टोर्स हैं, हैव यू एवर वंडर्ड, अगर आप अपने नियरेस्ट पॉसिबल ग्रोसरी स्टोर में जाएं, वहाँ पे कितनी गुड्स होती हैं, वहाँ पे कितनी प्रोडक्ट्स होती हैं, राइट. डू यू थिंक दैट दैट ग्रोसरी स्टोर हैज पेड फॉर एवरी प्रोडक्ट जो कि वहाँ पर अवेलेबल है? That's a good question for you to ask. So next time अगर आप grocery करने जाएं अपने nearby grocery store में, that's one of the first question that you should ask that salesperson is कि जी आपकी दुकान में जो सारी चीज़ें हैं कि आपने pay की हुई हैं. And the answer to your question most probably will be कि नहीं, कुछ की full payment होती है, बहुत सारी ऐसी होती है जिनकी आप payment नहीं करते. अच्छा, आप payment नहीं करते तो वो फिर product वहाँ उनके shelf पर क्या कर रही है? होता यह है कि ग्रोसरी स्टोर्स वाले अपने जो भी कंपनी होती है या एजेंट्स होते हैं, उनके साथ ये एग्रीमेंट कर देती है कि आप गुड्स या प्रोडक्ट हमें अभी प्रोवाइड कर दें, पेमेंट हम आपको महीने के बाद करेंगे. जितनी प्रोडक्ट सेल होंगी हम आपको उनकी पेमेंट महीने के बाद कर देंगे. सो ट्रेड क्रेडिट इज बेसिकली व्हेन अ क्रेडिट प्रोवाइडेड बाय वन फर्म टू अनदर फर्म. जब एक कंपनी दूसरी कंपनी को क्रेडिट प्रोवाइड करती है उसको आप ट्रेड क्रेडिट कहते हैं. सो अगर एक ग्रोसरी स्टोर एक यूनिलीवर के एजेंट्स को कहता है कि या नेस्ले के एजेंट्स को कहता है कि जी आप जूस के कार्टन स्टोर छोड़ जाइए, हम जूस की पेमेंट जो है आपको महीने के बाद करेंगे, और अगर नेस्ले वाले एग्री कर जाते हैं, सो दैट इज अ ट्रेड क्रेडिट दैट नेस्ले हैज गिवन टू द ग्रोसरी स्टोर. सो इसको आप ट्रेड क्रेडिट कहते हैं, जहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन जो है वो दूसरी ऑर्गेनाइजेशन को क्रेडिट प्रोवाइड करती है. नाउ ट्रेड क्रेडिट कैन बी ऑफ डिफरेंट टाइप्स. इसमें सबसे पहला ट्रेड क्रेडिट जो होता है उसको ओपन बुक क्रेडिट कहते हैं. ओपन बुक क्रेडिट इज द सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ क्रेडिट. ओपन बुक क्रेडिट इज मे बी द मोस्ट कॉमनली यूज ट्रेड क्रेडिट. एंड ओपन बुक क्रेडिट इज अ टाइप ऑफ ट्रेड क्रेडिट जो कि ज्यादा अमाउंट्स के लिए, ज्यादा बड़ी अमाउंट्स के लिए यूज नहीं किया जाता. ओपन बुक क्रेडिट इज बेसिकली मेड ऑन गुड फेथ. जब आप दोनों कंपनीज एक दूसरे को जानती हैं, जब दोनों कंपनीज एक दूसरे के बारे में बहुत अरसे से एक दूसरे के साथ बिजनेस कर रही हैं, इफ बोथ द कंपनीज फील के जी हाँ दोनों पार्टीज जो हैं वो क्रेडिबल हैं, तो आपका ओपन बुक क्रेडिट होता है, जहाँ पर कोई लिखत पढ़त नहीं होती. नथिंग इज इन राइटिंग, एवरीथिंग इज वर्बली, वेयर बाय द ग्रोसरी स्टोर टेल्स द एजेंट के जी हम आपको महीने के बाद पेमेंट करेंगे, एंड द एजेंट सेज ओके महीने के बाद, चलो मैं महीने के बाद आकर पेमेंट कलेक्ट कर लूंगा. देयर इज नथिंग इन राइटिंग, there is no stamp paper, the agent
believes that the grocery store people are creditworthy people, are credible people, and they will pay the agent in about a month time. Our agent jo hai usi credibility ko dekhte hue goods ya products ko grocery store par chhod jata hai aur payment jo hai wo mahine ke baad lene aata hai. So that is what we call as an open book credit, whereby there's nothing written on a piece of paper, there's no note, there's no promise, there's no signatures, there's no writing jo ke agar mahine ke baad aap grocery store wala jo hai wo se kahe ki nahi ji maine to koi payment nahi karni thi, then the agent will not be able to do anything because the agent will not have anything in writing. So open book credit jo hota hai wo good faith pe banta hai, wo credibility pe banta hai, wo ek dusre ko dekh kar banaya jata hai. An open book credit is not a type of credit which can be offered or which is offered to everybody, because aap sirf unhi logon ko open book credit offer karte hain, ya organization sirf unhi organizations ko open book credit offer karti hain jo ki credit worthy ho, jo ki ek jinke sath bahut long term relationship maintain hua ho, jinhone kabhi apni payments par default na kiya ho, jo ki hamesha apne promises jo hain beshak verbal promises ho unko fulfill karti hain. So that is what we call as an open book credit. The next type of freight credit is something called as a promissory note. Promissory note is exactly like an open book credit. The only difference is that jis tarike se humne kaha ki open book credit mein there was nothing in writing, promissory note mein a note is written, a legally binding document to pay in future. जब एक ऑर्गेनाइजेशन दूसरी ऑर्गेनाइजेशन को प्रॉमिसरी नोट इशू करती है, उसका मतलब है वो लिख कर देती है कि जी हमने इतने कार्टन्स ऑफ जूसेस लिए हैं और हम इसकी टोटल पेमेंट इतनी अमाउंट ही बनती है और हम इस अमाउंट को इस डेट तक हम एजेंट को या कंपनी को हम ये पूरी अमाउंट जो है पे कर देंगे. सो दैट इज़ वॉट वी कॉल एज अ प्रॉमिसरी नोट, विच इज़ अ लीगली बाइंडिंग डॉक्यूमेंट टू पे इन फ्यूचर. कल को फ्यूचर को अगर जो आपका बॉरोअर है वो आपको आपका पैसे वापस नहीं करता या आपको पैसे आपके वापस नहीं देता, उस केस में द लेंडर कैन टेक द बॉरोअर टू द कोर्ट एंड द लेंडर कैन सू द बॉरोअर कि जी इससे तो हमसे प्रॉमिस किया था और इन राइटिंग प्रॉमिस किया था कि जी वो हमको पेमेंट करेगा, तो इसने अभी तक हमें पेमेंट नहीं दी है, ऑल द प्रोडक्ट्स हमसे ले ली हैं और गुड्स हमसे ले ली हैं. सो दैट इज़ व्हाट अ प्रॉमिसरी नोट इज. द ओनली डिफरेंस बिटवीन अ प्रॉमिसरी नोट एंड एन ओपन बुक क्रेडिट इज दैट एन ओपन बुक क्रेडिट इज अ प्रॉमिस टू पे इन फ्यूचर वर्बली. There's nothing in writing, everything is just being said and done. On the other hand, a promissory note is a promise to pay in the future, and this particular promise to pay in the future is a written promise, is a signed promise where both the parties signed, and it is a legally binding promise. Ki ji legally binding ka basically matlab ye hota hai ki both the parties, the lender and the borrower, are bounded by that particular agreement, and in case the borrower does not pay, to aapka jo lender hai wo borrower ko सू कर सकता है और लिटिगेशन में जा सकता है और कोर्ट में उसको लेकर जा सकता है. सो दैट इज व्हाट वी कॉल एज अ प्रॉमिसरी नोट. द थर्ड टाइप ऑफ ट्रेड क्रेडिट इज समथिंग कॉल्ड एज अ ट्रेड ड्राफ्ट. और जब हम ट्रेड ड्राफ्ट की बात करते हैं तो उसमें ट्रेड एक्सेप्टेंस की भी बात करते हैं. नाउ ट्रेड ड्राफ्ट के मल्टीपल, अगेन उसको एक्सप्लेन करने के लिए मैंने उसकी डेफिनेशन को तीन डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है. अ ट्रेड ड्राफ्ट इज बेसिकली जब आप मर्चेंडाइज शिप कर रहे होते हो, एक जगह से दूसरी जगह प्रोडक्ट्स की शिपमेंट कर रहे होते हो, तो जो आपका प्रोडक्ट का पैकेज होता है उसके ऊपर आप एक पीस ऑफ पेपर जो है वो स्टिक कर देते हो. उस पीस ऑफ पेपर पर आपका नाम लिखा होता है, सप्लायर का नाम लिखा होता है, उस पर बायर का नाम लिखा होता है, उस पर टोटल अमाउंट का नाम लिखा होता है जो कि बायर को पे करनी है, और उस पर यह भी लिखा होता है कि किस डेट तक बायर ने सप्लायर को पेमेंट करनी है. आप इस डब्बे को, इस पीस ऑफ पेपर जो कि विच इज़ अटैच टू दिस पैकेज, यू शिप इट टू द बायर. Now when the buyer receives that particular package, he or that particular organization also sees that piece of paper. उस piece of paper को निकालती है, उस पर देखती है कि चलिए total amount जो payment करनी है वो कितनी है और उसको किस date तक उस buyer ने pay करना है और उसको sign कर देती है. Now जब वो साइन कर देती है उस पर्टिकुलर पीस ऑफ पेपर को, तो वो ट्रेड एक्सेप्टेंस बन जाता है. साइन करने से पहले तक वो ट्रेड ड्राफ्ट होता है. सो दैट इज़ व्हाट अ ट्रेड ड्राफ्ट इज एंड दैट इज़ व्हाट अ ट्रेड एक्सेप्टेंस इज. सो ट्रेड ड्राफ्ट इज अ पेपर अटैच टू द मर्चेंडाइजिंग विच इज़ बीइंग शिप्ड. And on receipt of this particular merchandise, the buyer also receives that receipt. And this receipt पर आपकी total amount भी mention होती है और ये भी mention होता है कि आपने किस date तक अपनी payment करनी है. यहाँ तक चीज़ जो है वो trade draft है. जब वो buyer उस
receipt par sign karta hai, when the person signs it, that means that the person or the buyer has accepted the conditions of that particular transaction. The buyer has accepted ki ji maine itni amount pay karni hai aur is date tak pay karni hai. Acceptance ko kaise show karta hai? By signing that piece of receipt. Aur jab wo sign kar deta hai to usko aap trade acceptance kehte hain. Us time par phir wo trade draft nahi kehlayega, wo trade acceptance kehlayega. So ek hi process hota hai jo ki shuru trade draft se hota hai aur jab buyer usko sign kar deta hai aur terms and conditions ke sath agree kar jata hai aur manta hai ki ji I would pay this particular amount at this particular date, then it becomes a trade acceptance. So that is your basically your third type of trade credit, jo ke jis humne baat ki ki trade credit different types hote hain. Usme open book credit bhi hota hai, usme aapka promissory note bhi hota hai, aur usme aapka ye trade draft or trade acceptance bhi hota hai. So these are the three different types of trade credit, and trade credit is one of the sources of short term funds for an organization. अगर कंपनी को अपने शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर्स मीट करने के लिए फंड्स चाहिए हैं तो एक उसका जो सोर्स है वो ट्रेड क्रेडिट है. द सेकंड सोर्स ऑफ शॉर्ट टर्म फंड्स दैट आर अवेलेबल टू अ कंपनी आर शॉर्ट टर्म लोन्स. लोन्स की हम आपसे बात पहले ही कर चुके हैं. लोन्स इज बेसिकली यू गो टू अ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, यू गो टू अ बैंक एंड यू आस्क देम दैट और यू रिक्वेस्ट देम टू गिव यू सम मनी. और फिर आपका जो बैंक जो है या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो है वो अगर आपको पैसे दे देता है, सो दैट इज व्हाट अ लोन इज, राइट. नाउ योर लोन्स कैन बी सिक्योर्ड लोन्स एंड योर लोन्स कैन बी अनसिक्योर्ड लोन्स. सबसे पहले हम सिक्योर्ड लोन्स की बात करेंगे. सिक्योर्ड लोन, अगेन हम जब लोन की अभी बात कर रहे हैं, वी ऑटोमेटिकली मीन अ शॉर्ट टर्म लोन. लोन्स आपके लॉन्ग टर्म भी हो सकते हैं, लेकिन इस पॉइंट इन टाइम में, इस टाइम के डिस्कशन के लिए हम सिर्फ लोन्स की बात कर रहे हैं जो कि शॉर्ट टर्म लोन्स हैं. नाउ लोन्स, शॉर्ट टर्म लोन्स फॉर शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग कैन बी सिक्योर्ड लोन्स. नाउ सिक्योर्ड लोन इज बेसिकली अ लोन विच इज बैक्ड अप बाय कोलैटरल. इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अ कोलैटरल इज बेसिकली अ सिक्योरिटी विच द बोरोअर गिव्स टू द लेंडर. अच्छा, बोरोअर लेंडर को क्यों सिक्योरिटी देता है? बोरोअर लेंडर को इसलिए सिक्योरिटी देता है कि बोरोअर कहता है कि जी आई नीड कि आप मुझे जो है गिव मी 5 मिलियन रुपीज, और 5 मिलियन रुपीज जो बैंक मुझे देगा तो बैंक को कि जी मैं बहुत सीरियस कैंडिडेट हूँ इस लोन के लिए, मैं बहुत सीरियस हूँ आपको लोन वापस करने के लिए, तो मैं ऐसा करता हूँ कि जो मेरी फैक्ट्री है पिंडी में, मैं उस फैक्ट्री को एज अ कोलैटरल आपके पास रखवा देता हूँ. इसका क्या मतलब हुआ कि जब वो बोरोअर 5 मिलियन पैसे जो है वो बैंक से लेता है और बैंक को कहता है कि जी मेरी फैक्ट्री जो है वो आप एज अ सिक्योरिटी रख लें या एज अ कोलैटरल रख लें, तो इसका मतलब ये हुआ कि द बोरोअर इज सेइंग टू द लेंडर, द बोरोअर इज द पर्सन एंड द लेंडर इज द बैंक, दैट इन केस आई फेल टू पे अप the required sum of money, if in case I am unable to pay you the amount that I have taken as a loan, then what you can do is that you can sell my factory in Pindi and get your amount back. So a collateral is basically a security that a borrower offers to the lender, that in case the borrower is unable to pay, the lender can then liquidate the security and get the money back or get its money back. So usko hum collateral kehte hain. So secured loans or secured short term loans are those loans which are backed up by a collateral. आप एक ऐसा लोन देते हो जहाँ पर आप एक सिक्योरिटी भी लेंडर को देते हो कि जी ये सिक्योरिटी है, अगर कुछ मसला होता है तो आप इस सिक्योरिटी को लिक्विडेट करवाएं, सिक्योरिटी को बेचें और अपना पैसा वापस ले लीजिए. ना जब हम शॉर्ट टर्म लोन्स की बात करते हैं या कोलैटरल की बात करते हैं, कोलैटरल आपकी इन्वेंट्री जो है वो भी कोलैटरल हो सकती है. सो अगर हम इन्वेंट्री लोन्स की बात करें तो अगर आप इन्वेंट्री लोन्स ले रहे हैं तो आप उसमें लोन जो है वो जो आप लोन ले रहे हैं उसकी जो सिक्योरिटी है जो उसका कोलैटरल जो आप लेंडर को दे रहे हैं वो आपकी इन्वेंट्री होती है. ना जब भी कोई लेंडर इन्वेंट्री की बेसिस पर या इन्वेंट्री अगर उसकी सिक्योरिटी है उसकी बेसिस पर बोरोअर को लेंडिंग करता है, देन इट इज़ नॉट फॉर द एंटायर वैल्यू ऑफ द इन्वेंट्री. लेट्स से फॉर एग्जाम्पल कि मैंने 5 मिलियन का लोन बैंक से लेना है और मैंने अपनी इन्वेंट्री जो है वो बैंक को एज अ कोलैटरल रखवाई है. मेरी इन्वेंट्री की वैल्यू लेट्स से 3 मिलियन है.
3 million का मतलब ये हुआ कि अगर मेरी इन्वेंट्री की वैल्यू 3 million है तो बैंक जो है और मैंने इन्वेंट्री को अपने कोलैटरल रखवाया है तो बैंक जो है मुझे 50% ऑफ द वैल्यू ऑफ माय इन्वेंट्री का लोन दे सकता है. इसका मतलब है कि बैंक जो है वो मुझे 1.5 million का ही सिर्फ लोन देगा क्योंकि मेरी टोटल इन्वेंट्री की वैल्यू 3 million है और 3 million पर बैंक जो है वो मुझे सिर्फ 50% ऑफ द इन्वेंट्री अमाउंट का मुझे लोन दे सकता है. सो दैट इज व्हाट वी कॉल एज एन इन्वेंट्री लोन. और अगर आप अपनी इन्वेंट्री को एज अ कोलैटरल प्लेस करते हो टू टेक अ लोन फ्रॉम अ लेंडर दैट इज कॉल्ड एज एन इन्वेंट्री लोन. एंड वेन एवर यू आर टेकिंग आउट एन इन्वेंट्री लोन द लेंडर लेंड्स सम पोर्शन ऑफ द इन्वेंट्री वैल्यू. वो ये नहीं करेगा कि अगर आपने 3 million की इन्वेंट्री एज अ कोलैटरल रखवाई है तो लेंडर जो है वो आपको टोटल का पूरा 3 million की आपको लोन दे देगा. इन्वेंटर जो है एक स्मॉल पोर्शन ऑफ द इन्वेंट्री का लोन देता है. वो स्मॉल पोर्शन भी क्यों देता है, अभी जो मैंने आपको एग्जांपल 50% की थी, 50% भी बहुत ज्यादा है. यूजली 3%, 4%, 5% ऑफ द इन्वेंट्री अमाउंट का लेंडर्स जो है वो आपको लोन देते हैं. वो ये क्यों करते हैं, वो ये इसलिए करते हैं कि दे कीपिंग themselves safe. वो एक सेफ्टी गॉज रखते हैं कि अगर लैंड बोरोअर ने पेमेंट्स नहीं की तो पूरी इन्वेंट्री को विच कैन बी इजिली कन्वर्टेड इन टू कैश, जो कि बहुत जल्दी कैश में कन्वर्ट हो सकती है, इमीजिएटली द बैंक कैन सेल द इन्वेंट्री एंड गेट इट्स मनी बैक. सो दैट इज वॉट वी कॉल एज एन इन्वेंट्री लोन. Again, the third type of short-term loans that a company can have, a security or secured short-term loans that a company can use, are through the accounts receivable. Bahut dafa companies jo hain jab wo lenders ke paas jaati hain, financial institutions ya banks ke paas jaati hain loans lene ke liye, what they do is ke wo apne accounts receivables ko pledge kara deti hain. Now, account receivable again is a very liquid form of asset, is a very liquid security which can be very quickly converted into cash. राइट सो क्या कहती हैं कंपनीज के जी हमारे फला टाइम पर हमारे अकाउंट्स रिसीवेबल मैच्योर होने या इस पर्टिकुलर टाइम पर हमें लोगों ने हमारे पैसे वापस करने, लेकिन सिंस वी नीड द मनी राइट नाउ सो व्हाट यू डू इज के जी आप हमसे हमारे अकाउंट्स रिसीवेबल्स को आप यू कीप द अकाउंट्स रिसीवेबल्स विद यू एज अ सिक्योरिटी और आप हमें ये अमाउंट दे दें. अगेन व्हाई डू अकाउंट्स रिसीवेबल एज अ सिक्योरिटी, बिकॉज द बैंक्स नो के इन केस द बोरोअर विल फेल टू पे द बैंक और इन केस द बोरोअर will fail to repay the bank, then the bank has a backup options available. Ki ji wo accounts receivable jab mature honge to bank jo hai accounts receivable ki payments lekar apni amount ko wapas le sakta hai. So that is called as pledging your accounts receivables as a collateral to get a short term loan. Now the other type of jab ek aur tarike se aap apne accounts receivable ko use kar sakte hain to get short term loans is through factoring. Factoring is basically whereby what you do is that one party sells its accounts receivable to another party. ठीक हो गया, उसको आप फैक्टरिंग कहते हैं. ना जिस पार्टी को लेट्स से एक ए है, कंपनी ए है जिसके पास अकाउंट्स रिसीवेबल है और कंपनी ए को इमीडिएटली पैसा भी बहुत सारा चाहिए. अब कंपनी ए क्या करे, उसको तो वे कैन इट गेट द मनी. व्हाट द कंपनी ए डज इज इट गोज टू कंपनी बी एंड सेज कि जी ये हमारे अकाउंट्स रिसीवेबल हैं, ये हमारी इस डेट पर हमें पैसा वापस मिलना है. सो व्हाट यू डू इज कि आप हमसे अकाउंट्स रिसीवेबल्स खरीद लीजिए हमारे. कंपनी बी को वो कंपनी ए एडवाइस करती है कि दे यू बाय ऑल आवर अकाउंट्स रिसीवेबल्स और आप हमें उन अकाउंट्स रिसीवेबल के बदले हमें पेमेंट कर दें. सो दैट इज व्हाट इज कॉल्ड एज फैक्टरिंग. जो कंपनी अकाउंट्स रिसीवेबल खरीदती है उसको फैक्टर कहते हैं एंड द फैक्टर पेज ओनली अ स्मॉल अमाउंट फॉर द पेमेंट ऑफ द अकाउंट्स रिसीवेबल. ये नहीं होता कि जितने अमाउंट के अकाउंट्स रिसीवेबल हों वही सारी अमाउंट आप कंपनी ए को पे कर दें. अगर अकाउंट्स रिसीवेबल लेट्स से 1000 रुपीज के थे तो जो पेमेंट होगी कंपनी ए को वो सिर्फ लेट्स से 400 रुपीज होगी, बिकॉज द कंपनी विच इज बाइंग द अकाउंट्स रिसीवेबल इज टेकिंग अ रिस्क वेयर बाय ये हो सकता है कि जिन बंदों ने पेमेंट करनी है फ्यूचर में वो पेमेंट नहीं करें. सो जब आप फैक्टरिंग करा रहे होते हैं, जब जो फैक्टर है वो एंड फैक्टर इज दैट कंपनी विच इज बाइंग द अकाउंट्स रिसीवेबल. सो जो फैक्टर है इट डज नॉट पे द एंटायर अमाउंट ऑफ अकाउंट्स रिसीवेबल टू द कंपनी हु इज सेलिंग देयर अकाउंट्स रिसीवेबल, बट अ वेरी स्मॉल परसेंटेज ऑफ अकाउंट्स रिसीवेबल्स अमाउंट इज पेड टू द कंपनी विच इज सेलिंग द अकाउंट्स receivable and the payment is made by the factor and the factor is basically the company which buys the accounts receivables from any company. So isko aap factoring kehte hain.
Again, as I said, the purchaser of the account receivable is known as a factor. So, a company ke paas basically, ye sare different tarike hain to get short-term financing or to get short-term loans from financial institutions. Aur ye short-term loans jo ye sare hain, ye secured short-term loans hain. Aap apne financial institution ko ya bank ko koi na koi security ya collateral de rahe hain to get a loan. Wo security kya ho sakti hai? Wo security aapki inventory भी हो सकती हैं, वो सिक्योरिटी आपके अकाउंट रिसीवेबल भी हो सकते हैं, वो सिक्योरिटी आपकी बिल्डिंग भी हो सकती है, आपका लैंड भी हो सकता है, आपकी मशीनरी भी हो सकती है, या आपका कोई और एसेट भी हो सकता है. सो व्हेनेवर यू आर गेटिंग अ शॉर्ट टर्म लोन फ्रॉम अ बैंक और फ्रॉम अ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन एंड दैट शॉर्ट टर्म लोन इज बैक्ड अप बाय अ सिक्योरिटी और अ कोलैटरल, दैट इज कॉल्ड एज अ सिक्योर्ड शॉर्ट टर्म लोन. Now the other thing that we have to do is that जिस तरह secure short term loans होते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से आपके unsecured short term loans भी होते हैं. Now unsecured short term loans are basically those loans which are not backed up by a collateral. कोई security, कोई collateral backing में नहीं होता है. Now unsecured short term loans cannot be obtained by everybody. सारी companies जो हैं वो unsecured loans नहीं ले सकती. क्यों नहीं ले सकती? Because unsecured loans सिर्फ वही कंपनी ले सकती है जो कि जिसकी क्रेडिट रेटिंग बहुत अच्छी है, जिसकी क्रेडिट वर्दीनेस बड़ी अच्छी है, जिसके बारे में फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या बैंक को पता है कि ये कंपनी पेमेंट कर देगी, ये कंपनी कहीं भाग कर नहीं जा रही है, ये कंपनी इधर ही है और इसने अपनी पहले भी कभी किसी कमिटमेंट से बैक ऑफ नहीं हुई तो आगे भी अपनी किसी कमिटमेंट से बैक ऑफ नहीं होगी. तो वो आपको उस केस में जो बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है वो आपको अनसिक्योर्ड शॉर्ट टर्म लोन्स दे देते हैं. अगेन अनसिक्योर्ड शॉर्ट टर्म लोन्स आर दोज लोन्स जिसमें कोई कोलैटरल या सिक्योरिटी नहीं होती. एंड इन केस ऑफ अनसिक्योर्ड लोन्स आपकी जो बोरोअर होता है, जिस बंदे ने लोन लिया होता है लेंडर से, that borrower is supposed to maintain a compensating balance. ये नहीं होता कि जी जितना लोन दिया वो सारा का सारा बैंक अकाउंट से निकाल दिया. जब भी बैंक एक कंपनी को अनसिक्योर्ड लोन देता है तो बैंक ये शर्त या ये कंडीशन रखता है कि जो बोरोअर है या जो कंपनी है जिसने पैसा बोरो किया है, द कंपनी इज सपोज टू कीप अ पोर्शन ऑफ द लोन अमाउंट विद द बैंक इन अ नॉन इंटरेस्ट पेइंग अकाउंट. इसका क्या मतलब हो? इसका मतलब ये हुआ कि अगर एक कंपनी एक अनसिक्योर्ड लोन लेती है तो जिस बैंक से वो अनसिक्योर्ड लोन लिया गया है वो बैंक एक कंपनसेटिंग बैलेंस की कंडीशन जो है वो उस कंपनी पर लगाता है. कंपनसेटिंग बैलेंस क्या होता है कि बैंक उस बोरोअर जो कि कंपनी है उसको ये कहता है कि जी आपको एक पर्टिकुलर पोर्शन ऑफ द लोन जो है, जितना आपने पैसा लोन लिया है उसका एक पोर्शन जो है वो हर वक्त आपने बैंक के एक नॉन इंटरेस्ट बेयरिंग अकाउंट में रखवाना है. अब ये बैंक क्यों करता है? द बैंक बेसिकली डज इज ये टू मेक श्योर कि ये ना हो कि जो बोरोअर है वो सारा का सारा पैसा निकाले और रफू चक्कर होकर भाग जाए. द बैंक इंश्योर्स कि जो पैसा बैंक ने एज अ लोन बोरोअर को दिया उसका एक स्मॉल पोर्शन एक नॉन इंटरेस्ट बेयरिंग अकाउंट में बोरोअर रखे ताकि बैंक के पास कोई गारंटी हो कि जी कुछ ना कुछ पैसा तो बचा हुआ है. अल्लाह ना करे अगर इतना क्रेडिट वर्दी कस्टमर भी भाग जाता है या इतना क्रेडिट वर्दी बोरोअर भी भाग जाता है, उस केस में बैंक के पास एक स्मॉल पोर्शन तो होगा जिसको बैंक सेव कर सकता है. So that is what we call as a compensating balance. Now unsecured short term loans की जब हम बात करते हैं तो उसमें सबसे पहली टाइप जो होती है वो लाइन ऑफ क्रेडिट की होती है. लाइन ऑफ क्रेडिट इज बेसिकली वेयर बाय द बैंक गिव्स एन अमाउंट ऑफ मनी टू एन ऑर्गेनाइजेशन. अच्छा, आप इसको एक्सप्लेन करने के लिए हम एग्जांपल के साथ चलते हैं बिकॉज यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड इट विद एन एग्जांपल बेटर. लेट्स से कि आई हैव अ कंपनी सारा कॉर्पोरेशन एंड दैट कंपनी गोज टू अ बैंक के जी मुझे लाइन ऑफ क्रेडिट चाहिए बिकॉज मैंने मशीनरी खरीदनी है. अब कंपनी जो है मेरी कंपनी को देखेगा, मेरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को देखेगा, मेरी क्रेडिट वर्दीनेस को देखेगा, मैं इस काबिल भी हूँ कि लोन लूँ और इस काबिल भी हूँ कि लोन को वापस रखूँ और फिर मुझे कंपनी लाइन ऑफ क्रेडिट जो है वो अप्रूव कर देता है. नाउ व्हेन द कंपनी अप्रूव्स माय लाइन ऑफ क्रेडिट देन व्हाट द कंपनी डज इज फॉर एग्जाम्पल लेट्स से सारा कॉर्पोरेशन आस्क्ड फॉर अ 500,000 लाइन ऑफ क्रेडिट. Now, when my application for a credit line is approved, then that means that the bank will place 500,000 rupees in my account, in my company's account. ठीक हो गया? Now, जब वो
मेरी कंपनी के अकाउंट में 500,000 रुपीस प्लेस कर देगा, द बैंक विल नॉट चार्ज एनी इंटरेस्ट ऑन दैट 500,000 रुपीस. नाउ अगर मैं इस 500,000 रुपीस को यूज करती हूँ या इसकी कोई स्मॉल अमाउंट को यूज करती हूँ या जितनी भी अमाउंट को यूज करूँ, बैंक विल ओनली चार्ज मी इंटरेस्ट ऑन द अमाउंट ऑफ मनी दैट आई हैव यूज्ड फ्रॉम दैट क्रेडिट लाइन. इसका मतलब ये हुआ कि बैंक ने मुझे क्रेडिट लाइन तो 500,000 की दी, बट आई हैव जस्ट यूज 100,000. That means that the bank will charge me interest on 100,000 only and not on the 500,000 jo ki meri credit line available hai. So credit line is just a total amount of money that the bank has given me, but the bank will charge me interest on the amount that my company has used and not on the amount which is still in the bank and which is still unused. So isko aap credit line kehte hain. Next, ab agar hum line of credit ki baat kare to usme ek revolving line of credit भी होता है और एक कमर्शियल पेपर भी होता है. लेकिन इस टाइम पर आई थिंक वीव गिवन यू अ लॉट ऑफ थिंग्स टू थिंक अबाउट. वीव टॉक्ड अबाउट अ लॉट ऑफ कॉन्सेप्ट्स दैट यू नीड टू सॉर्ट ऑफ गो थ्रू एंड अंडरस्टैंड एंड कीप देम इन योर माइंड. सो व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज वी आर गोइंग टू एंड आवर लेक्चर नंबर 30 राइट हियर. लाइन ऑफ क्रेडिट के साथ हम इसको खत्म करेंगे. आई डू एक्सपेक्ट एज ऑलवेज दैट यू वुड रीड योर बुक्स आफ्टर लिसनिंग टू माई लेक्चर सो दैट यू कैन रिलेट व्हाट आई एम सेइंग विद व्हाट इज रिटन इन योर बुक. सो till lecture number 31st, whereby I will be seeing you again. Allah Hafiz.